الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دوستوں، آج ہم بات کریں گے فتوے کے متعلق کہ فتویٰ کیا چیز ہے، اسلامی شریعت میں فتوے کا کیا مقام ہے، کیا فتوے پر عمل کرنا ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے، ضروری ہے، اور یہ فتوے کا لفظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے زمانے میں اپنی کیا حیثیت رکھتا تھا. قرآن اور حدیث میں متعدد مقامات پر یہ لفظ آیا ہے اور اس کے مشتقات بھی. ہم قرآن کریم سے دو آیتوں کو لیں گے اس کے صحیح معنی کو سمجھنے کے لیے. پہلی آیت سورہ یوسف سے ہے اور دوسری سورہ نمل سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یا ایھا الملأ افتونی فی رؤیای ان کنتم للرؤیا تعبرون. اے دربار والوں، مجھے میرے خواب کے بارے میں مشورہ دو، رائے دو، کیونکہ تم خواب کی تعبیر کا علم رکھنے والے ہو. دوسری آیت سورۃ النمل میں ہے، جس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی ہم عصر ملکہ بلقیس اپنے درباریوں سے کہتی ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قالت یا ایھا الملأ افتونی فی امری ما کنت قاطعۃ امرا حتی تشہدون. اے درباریوں، مجھے میرے معاملے میں مشورہ دو، رائے دو، کیونکہ میں کسی معاملے کا فیصلہ تمہاری غیر موجودگی میں نہیں کرتی. ان دو آیتوں پر ہلکا سا تدبر کرنے سے بھی یہ بات سامنے آ جاتی ہے کہ فتوے کا جو لفظ ہے، اس کا اصل معنی کس مفہوم میں لیا جانا چاہیے اور کس مفہوم میں مستعمل ہوتا ہے. ان دونوں آیتوں میں اور اس کے علاوہ بھی دیگر آیتیں قرآن میں آئی ہیں، جیسے یستفتونک فی النساء وللہ یفتیکم فی الکلالۃ، یعنی جس طرح عربی میں یسالونک کہا جاتا ہے، اسی طرح یستفتونک کہا جاتا ہے، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں، وہ آپ سے استفتاء کرتے ہیں. اس سے زیادہ اس کا کوئی مفہوم نہیں ہے. تو یہ تو بات ہوئی فتوے کے لفظ کی کہ فتوے کا لفظ کس معنی پر دلالت کرتا ہے. آپ کو یہ بات معلوم ہوگی کہ 2014 میں انڈین سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ سنایا تھا کہ فتویٰ ہیز نو سینکشن ان لا، یعنی فتوے کا کوئی اعتبار قانون میں نہیں ہے. اگر قانون کے سامنے آپ فتوے کو پیش کریں گے تو قانون اس کو ریجیکٹ کر دے گا. اس پر ایک ہنگامہ آرائی بھی ہوئی، شور و گل بھی ہوا، اور آج بھی گاہے گاہے یہ شور سنائی دیتا ہے. تو آج ہم بات یہی کرنے والے ہیں کہ فتویٰ دراصل چیز کیا ہے، اس کی اصل حقیقت کیا ہے. ان آیتوں پر غور کرنے سے جو بات ہمیں پتا چلتی ہے وہ یہ کہ دراصل فتویٰ جو ہے وہ اوپینینز ہیں، یعنی فتواز آر اوپینینز ناٹ لا. فتویٰ جو ہے یہ ایک رائے ہے، ایک انسان کی رائے، کوئی خدائی فیصلہ ہرگز نہیں ہے. اب جب انسان کی رائے ہے تو اس میں غلطی کا احتمال یقینی طور پر ہے. تو جو چیز اپنے اندر غلطی کا احتمال رکھتی ہے، اس چیز کو تمام پر لازم قرار دینا یہ صحیح نہیں ہے. دوسری بات، اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ فتویٰ جو ہے وہ صاحب معاملہ خود مفتی صاحب سے دریافت کرے گا، نہ کہ میں جاؤں گا اور آپ کے متعلق کوئی فتویٰ لاؤں گا. یہ طریقہ بالکل بھی جائز نہیں. آپ کو شاید یاد ہوگا کہ کچھ سالوں پہلے ہندوستان میں ثانیہ مرزا کے اسکرٹ کو لے کر فتوی بازی ہوئی تھی. علماء نے فتویٰ لگایا تھا کہ بھائی اس کا اسکرٹ پہننا حرام ہے. تو اس وقت میڈیا نے یہ کیس بہت زیادہ اچھالا تھا، اور میڈیا نے کیا کیا کہ میڈیا نے اپنے چینلز پر مختلف مسالک کے علماء کو بٹھایا، ان کو آن لائن بلایا
और इस बारे में उनकी आरा मालूम करना चाहिए कि वो क्या कहते हैं। दूसरे उलमा, बहुत से उलमा आए, उन्होंने अपनी अपनी राय पेश की। उन्हीं उलमा में से एक आलिम दीन, मुमताज आलिम दीन, हिंदुस्तान के एक जलील उल कद्र शख्सियत मौलाना वहीदुद्दीन साहब भी मौजूद थे। जब उनसे पूछा गया कि मौलाना आप सानिया मिर्जा के बारे में क्या कहते हैं, तो मौलाना ने बड़ा ही प्यारा जवाब दिया, ऐसा जवाब जो एक सही, जिसमें एक सही रहनुमाई थी। मौलाना ने कहा कि सानिया मिर्जा तो मेरे पास नहीं आई थी, यानी सानिया मिर्जा अगर मेरे पास आती तो मैं जवाब देता। ये कितना प्यारा जवाब था। दरअसल यही चीज है, वरना होगा क्या कि फतवेबाजी होती रहेंगी, अमल उस पर हो नहीं पाएगा, बदनामी फतवों की भी होगी और इस्लाम की भी होगी। तो हमें सोचना चाहिए कि फतवे की हकीकत क्या है। क्या फतवा सही माने में वो चीज है जिसे खुदाई हुक्म कहा जाए? हरगिज नहीं। फतवा एक इंसान की राय है, इससे ज्यादा उसकी कोई हैसियत नहीं। हिंदुस्तान में आम तौर पर ये चीजें देखने में आई हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के हवाले से कि हम नहीं चाहते हैं कि हमारे इस्लामी कानून में सरकार मुदाखलत करे, यानी एक हम अपना पर्सनल लॉ चाहते हैं। आपको ये बात अजीब मालूम होगी कि जो मुस्लिम पर्सनल लॉ का कॉन्सेप्ट है, यानी हम अपना एक अलग कॉन्सेप्ट बनाना चाहते हैं, ये कॉन्सेप्ट खुद मुसलमानों का इजाद करता नहीं है। ये कॉन्सेप्ट ब्रिटिश ने मुसलमानों को दिया 1937 में, जब वो इंडिया पर रूल कर रहे थे, और इसमें उनका एक पॉलिटिकल इंटरेस्ट था, इससे वो कोई वेल विशर नहीं थे। तो ये बात थी पर्सनल लॉ के हवाले से। ये आजकल हर जगह देखने में आया है, लोगों ने अपनी डीपी जिसे कहते हैं फोटोज में कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड की मुखालिफत करते हैं, इस तरह की बातें बहुत सामने आई हैं। लेकिन हम शायद समझने की कोशिश नहीं करते हैं कि जब लॉ और लाइन ऑर्डर की मुखालिफत होगी, जब एफआईआर दर्ज होगी, तो सरकार क्यों इंटरफेयर नहीं करेगी। या तो आप उन तक मसला लेकर जाए ना, तो वो आपके मसले में मुदाखलत करें ना। जब आप मसला लेकर हुकूमत के पास जाएंगे तो हुकूमत तो इंटरफेयर करेगी। तलाक का मामला हो या और कोई भी मामला हो, खैर ये तो एक अलग मौजू है, इस पर फिर कभी बात होगी। बात यहां पर चल रही थी फतवे की। इस्लामी शरीयत में दो चीजें हैं, यानी एक होता है फतवा, यानी इस्तिलाहात के तौर पर एक होता है फतवा और एक होता है कजा। इन दोनों के माबेन बहुत ज्यादा फर्क है। फतवे के बारे में जैसा मैंने कहा कि फतवा इट्स जस्ट ओपिनियन, ये सिर्फ एक इंसान की इल्मी राय है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। और एक होती है कजा। कजा का मतलब होता है जुडिशियल वर्डिक्ट, यानी अदलिया का फैसला, अदालत का फैसला, अदालत का हुक्म। ये दोनों के माबेन फर्क है इस्लामी शरीयत में। यानी मिसाल के तौर पर मैं आपको एक बात आसानी के साथ समझाना चाहता हूं। जैसे अगर कोई शख्स मेरे पास आता है और मुझे पूछता है कि मुफ्ती साहब ये बताइए कि कुफ्र इंसान से किस तरह सादिर होगा, यानी कब इंसान पर कुफ्र मुतहक्किक होगा, तो एक मुफ्ती बता देगा कि अगर उसने ऐसा ऐसा किया है तो वो कुफ्र होगा, यानी वो कुफ्र में मुब्तला होगा। लेकिन अगर कोई इंसान को लाकर खड़ा कर दे मेरे पास कि ये बंदा काफिर है और ये इसने ऐसा ऐसा किया है और ये इस्लाम से निकल गया है, तो अब ये मुफ्ती साहब का काम नहीं है, ये काम है कजा का, अदलिया का, अदालत का, कोर्ट का। यानी मालूमात के तौर पर आप मुफ्ती साहब से कांटेक्ट कर सकते हैं, उनकी इल्मी राय जान सकते हैं, सब कुछ। लेकिन जहां मामला आएगा अमल का, तो अमल सिर्फ और सिर्फ कजा का काम है, फतवे का काम, मुफ्ती का काम हरगिज नहीं है। और ये जो हमारा तसव्वुर है या इस तरह से सोचना कि हमारा एक अलग पर्सनल लॉ हो, और ये भी
ये एक अजीब सी बात मालूम होती है, क्योंकि जब हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वफात हुई 632 में ईस्वी में, तो सहाबा पड़ोसी ममालिक में हिजरत करके गए। सहाबा ने कभी भी पर्सनल लॉ का कोई मतलब कोई डिमांड नहीं की, उन्होंने इस तरह की कोई बात नहीं की। वो वहां पर थे, अपने दावत का मिशन में लगे रहे, दावत देते थे, अपनी इबादतों में आजाद थे। इस तरह का कोई मामला उन्होंने नहीं अंजाम दिया। और जाहिर सी बात है, हमारे लिए जो एग्जाम्पल है, रोल मॉडल है, वो सहाबा है, कोई और नहीं। जो असल चीज इस मामले में समझने की है, जिसमें आमतौर पर कंफ्यूजन पैदा होता है, वो ये कि दोस्तों, कुरान का जब हम मुताला करते हैं तो हमें पता चलता है कि इस्लाम के दो हिस्से हैं। इस्लाम के दो हिस्से हैं, एक हिस्सा जिसे कहा जाता है दीन और एक हिस्सा जिसे कहा जाता है शरीयत, मिनहाज। जो चीज अल्लाह ताला को हर हाल में मतलूब है, यानी आप जहां भी रहो वो चीज अल्लाह को आपसे मतलूब है, वो चीज क्या है? अकायद है, आपके अखलाकी रवैया है, मॉरल वैल्यूज हैं। ये तमाम चीजें आपको हर हाल में करना है, इसमें किसी तरह की कोई छूट नहीं। तौहीद को अपनाना है, अपने अकायद को सही रखना है, इसमें आप हर जगह फ्री हैं, किसी जगह आपको कोई पाबंदी नहीं। किसी भी कंट्री में चले जाएं आप, यूरोप आपके सामने है, कितनी मुसलमानों की तादाद वहां पर रह रही है, क्या प्रॉब्लम? कोई नहीं। दूसरा जो इस्लाम का हिस्सा है वो शरीयत का है, यानी अहकामात के निफाज का है। दोस्तों ये जो हिस्सा है दीन के, यानी शरीयत का निफाज, यानी अहकामात का निफाज, ये जो है हालात के ताबे हैं, सोसाइटी के ताबे हैं। इंसान जिस मुल्क में हो वहां के वो लॉ ऑफ द लैंड को फॉलो करेगा और वही उसके लिए बेहतर है। अब वो यहां आके डिमांड नहीं करेगा कि नहीं, यहां पर मैं इंडिया में रहता हूं, चाहे ये सेकुलर कंट्री है, मैं अपना लॉ एक अलग से बनाऊंगा, तो इससे होगा कुछ नहीं, सिर्फ अनार्की पैदा होगी, फसादात बरपा होंगे, किसी का कोई भला नहीं होगा। इसलिए हमें चाहिए कि हम इस बारे में अपना जो जाविया नजर है वो बदलें और सही सिमत पर सोचने वाले बने। इसके मुताबिक अगर आपके पास कोई सवालात हों तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। जज़ाकअल्लाहु अहसनल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।